यह देखो दोस्तों, ये जेसीबी जा रहा है अपने काम पे। ये देखो मोटू पतलू रास्ते में पड़ा हुआ है, गिरा हुआ। ये देखो क्रोकोडाइल इस पे अटैक कर दिया है। मोटू पतलू को बचाने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, हेलीकॉप्टर ले आना होगा। ये देखो हेलीकॉप्टर आ चुका है मोटू पतलू को बचाने के लिए। ये आ चुका मोटू पतलू के पले हेलीकॉप्टर। अब मोटू पतलू को इसमें बैठा देते हैं। मोटू पतलू हेलीकॉप्टर में बैठ चुका है। अब मोटू पतलू जा रहा है अपने घर पे हेलीकॉप्टर से। आ चुका है मोटू पतलू अपने घर पे। मोटू पतलू के घर पे तो ताला लगा हुआ है। इसका चाबी पता ना कहाँ खो गया है। मोटू पतलू हेलीकॉप्टर से उतर गया। अब हेलीकॉप्टर जा रहा है अपने घर। यह देखो दोस्तों, ये ट्रक जा रहा है। ये ट्रक जा रहा है मिट्टी भरने के लिए। जेसीबी है पास में। इधर एक क्रोकोडाइल है, क्रोकोडाइल के भगाएगा। ये देखो क्रोकोडाइल के भगा चुका है। फिर जा रहा है ये मिट्टी भरने के लिए। यहाँ पे आ रहा है ट्रक। फिर उधर ट्रैक्टर लगा हुआ है, ट्रैक्टर को लेकर आना होगा। ये देखो ये ट्रैक्टर है। ये ट्रैक्टर जा रहा है मिट्टी भरने के लिए। फिर मिट्टी भर के लेकर आएगा मोटू पतलू के घर पे। यहाँ पे गिराएगा मिट्टी। यहाँ पे आ चुका है ये ट्रक। इधर साइड में लगाते हैं, इसमें मिट्टी भरते हैं। ये देखो ये इसमें मिट्टी भरा चुका है। अब ये जा रहा है ट्रक मोटू पतलू के घर पे गिराने। ये देखो फिर ये मिट्टी गिरा चुका है। फिर जा रहा है भरने के लिए वापस ये ट्रक। ये देखो मोटू पतलू इधर साइड में आपस में बात कर रहा है। फिर उसके घर पे है गैस सिलेंडर। फिर इधर मोटू पतलू का घर है। फिर यह ट्रक जा रहा है, इसमें भी मिट्टी भराएगा। इधर जेसीबी लगा हुआ है, मिट्टी खोल रहा है। ये देखो इसमें भी मिट्टी भरा चुका है। अब ये जा रहा है सीधा मोटू पतलू के घर पे गिराएगा मिट्टी। ये देखो मोटू पतलू फिर आपस में बात कर रहे हैं। यार देखो मोटू जा रहा है अपने घर में। इधर पतलू साइड में खड़ा हुआ है। पतलू भी जा रहा है अपने घर पे।